दोस्तों आज मैं आपको एक ऐप के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक ऐप है। आप कुछ भी बोलो, आप कुछ भी गाओ, वो इको में कन्वर्ट हो जाती है इस ऐप के ज़रिए। तो है ना बहुत मज़ेदार ऐप। तो चलिए देखते हैं क्या है इस ऐप का फीचर। तो मैं इस ऐप को ओपन करता हूँ। इस ऐप का नाम है इको। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से डाउनलोड कीजिए। तो मैं ओपन करता हूँ। या थ्री डॉट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कीजिए, या सेटिंग पर क्लिक कीजिए, या इको इफेक्ट जो ऑप्शन है इसको एनेबल कीजिए, या रिकॉर्डिंग बटन पर क्लिक कीजिए, टैप टू रिकॉर्ड पर क्लिक कीजिए। पूरा नीचे इको डिले एक ऑप्शन है, वहाँ पर क्लिक कीजिए। या 5 सेकेंड सेटिंग पहले से ही हुआ है, तो मैं 2 सेकेंड का सेटिंग करता हूँ। ये बहुत ही अच्छी है। अब रिकॉर्डिंग करते हैं। हेलो कर दो। अब इसे दबा के रखना है, छोड़ दो। हेलो हेलो हेलो। अब स्टॉप पे क्लिक करो, या स्टार्ट जो बटन अब दिख रहा है यहाँ पर आप जो क्लिक करते हो तो ये रिकॉर्डिंग सेटिंग हो जाती है। तो मैं क्लिक करता हूँ, एक बार सुन लेते हो। हेलो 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 हेलो। स्टॉप पे क्लिक करो। ये ना बहुत मज़ेदार ऐप। तो आज की वीडियो यही तक था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है।